अदरक हल्दी का नुस्खा है ये। एक हल्दी की गांठ है, ये हल्दी की और एक अदरक की गांठ है। इसको सेक लेती हूँ, अच्छी तरह सेक लेंगे। फिर इसको सेक के इसका छिलका उतार के छोटे छोटे पीस में कर लेंगे, तो गले में खराश, गले में खांसी, कफ, छाती का बलगम सब निकल जाएगा। एक एक टुकड़ा मुंह में रखने से इससे ये सीख चुकी है। और इसको छील लेंगे अच्छी तरह। ये मैं छील लेती हूँ उसको। कफकासी के लिए बहुत अचूक फायदा है, नुस्खा है। और नमक छील के इसके पीस करके बारीक बारीक कर लेंगे। और कभी भी एक मुंह में रख लो एक टुकड़ा। नमक, हल्दी और हींग तीनों को अच्छी तरह मिक्स करेंगे और एक टुकड़ा मुंह में रखो दिन भर। फिर ख़त्म हो जाए फिर ले लो। इनको सुखा के भी रख सकते हैं और वैसे भी कटोरी में रख सकते हैं। और डिब्बी में डाल के सूख जाए तो डिब्बी में डाल के रख लो। ये बारीक बारीक हो चुकी है। अब इसमें नमक ऐड कर देती हूँ। ये काला नमक है, वाइट नमक है, ये हींग है। अच्छी तरह मिक्स करके इसको रख देते हैं। फिर एक एक ये हल्दी है थोड़ी सी, अब इसको अच्छी तरह लगा के रख देते हैं। ये तैयार है नुस्खा।